हाय गाइस, देख रहे हो मैं यूट्यूब चैनल। अभी मैं इस अनोखे पेड़ के बारे में बता रहा हूँ। ये इसका नाम वासा है। ये सर्दी जुकाम कफ में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आपके इसके पत्तियों का काढ़ा बना के पीना है। अगर आपको नज़ला जुकाम बहुत दिनों से कफ है तो ये बहुत जल्दी राहत देती है। अधिकतर आयुर्वेद के कफ सिरप में इसके रस को डाला जाता है। देखिए किस तरह का पौधा होता है। अभी बसंत ऋतु चल रहा है। इसमें वाइट वाइट फूल खिले रहते हैं। इनके फूलों का भी काढ़ा पी सकते हैं सर्दी जुकाम में। तो अगर आपके आसपास अगर इस तरह का पौधा मिले, अगर इस तरह की परेशानी है तो जो इसका उपयोग करें और बताएं। इससे सर्दी जुकाम से जल्द आपको राहत मिलेगी।